अरे बाप रे बाप, दीदी लग गया जोर से। अरे दीदी कैसे काम कर रही हो, देख कर करना चाहिए था ना तुमको। अरे चिंकी यहाँ हो, देखो कितने बड़े मछली मैंने फंसा लिया है। हैं? इतना बड़े मछली। चलो हम लोग दोनों पकाने चलते हैं। अरे बाप रे, लग गया कस के। आज तो इसको मैं छोड़ूंगी नहीं। अरे चिंकी खाना बन के रेडी हो गया, चलो आ जाओ खा जा। चलो बैठ जाती हूँ मैं। अरे बाप रे, गिरा दिया तूने। रुक, तुझे मैं अभी बताती हूँ किधर गया, डंडा भी यहाँ पे था। रुक जा, कहाँ भागी जा रही है तू अभी। अरे चिंकी लो, रोटी बना दो इससे आटे से। देखना दीदी, मैं कितनी जल्दी रोटी बनाकर तैयार कर देती हूँ, सिर्फ खड़ी होकर देखती रहना। अरे बाप रे, ये क्या कर दिया मैंने। अरे दीदी, आपके फेस पे आटा कैसे लग गया। मेरे प्यारे दोस्तों, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें।